क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो दवाई खाने से भी ख़त्म नहीं होते ख़ास तौर पे मसल्स का दर्द जो कभी गर्दन में होता है कभी कमर में होता है कभी टांगों में होता है और कभी पूरे जिस्म में बस जाता है आज मैं आपको ये नहीं बताऊंगी कि ये दर्द क्यों होता है बल्कि ये बताऊँगी कि ये दर्द जिसम के अंदर कैसे बनता है किस उम्र में ज़्यादा होता है और किन लोगों में ज़्यादा रहता है और इसे जड़ से ख़त्म कैसे किया जाता है मसल्स का दर्द असल में होता क्या है हमारे जिसम के मसल्स रबड़ की तरह नरम और लचकदार होते हैं जब ये मसल्स हरकत करते हैं तो इनमें ऑक्सीजन खून और गजायत जाती है लेकिन जब हरकत कम हो जाए या खुराक गलत हो जाए या पानी कम हो जाए तो यही मसल्स आहिस्ता आहिस्ता सख्त अकड़े हुए और कमज़ोर हो जाते हैं इसी हालत को पुराना पठों का दर्द कहा जाता है पुराना दर्द अचानक क्यों नहीं जाता क्योंकि ये दर्द एक दिन में नहीं बनता एक हफ़्ते में नहीं बनता बल्कि महीनों और सालों में बनता है इसलिए इसे ख़त्म करने के लिए थोड़ा सा सब्र और मुस्तकिल मजाज ज़रूरी है ये पुराने मसल्स का पेन किन वजूहत पे बनते हैं सबसे पहले है इलेक्ट्रिक एसिड का जमा होना जब पठे सही तरीके से काम नहीं करते तो इनमें एक जहरीला मादा इलेक्ट्रिक एसिड जमा हो जाता है जो दर्द जलन और अकड़न पैदा करता है नर्स और पठों का कमज़ोर ताल्लुक़ पुराने दर्द में नर्स पठों को सही पैगाम नहीं देती हैं जिसकी वजह से पठे हर वक्त टेंशन में रहते हैं तीसरे नंबर पर जहनी दबाव जी हाँ ज़्यादा सोचना गम फिक्र और नींद की कमी मसल्स को अंदर से सख्त कर देती है चौथे नंबर पर उम्र का बढ़ना जैसे जैसे उम्र बढ़ती है मसल्स में नमी कम हो जाती है और दर्द जल्दी जम जाता है अब सवाल ये है कि ये किन लोगों में दर्द ज़्यादा होता है ज़्यादा देर मोबाइल इस्तेमाल करने वालों में दर्द होता है घर के काम ज़्यादा करने वाले ख़ात में होता है वजन ज़्यादा रखने वाले अफराद को भी होता है शुगर या थायराइड के मरीज़ वो लोग और वो लोग जो वर्जिश नहीं करते अब मैं आपको कुछ डाइट बताती हूँ कि आपने क्या करना है जिससे आपको ये मसल्स पेन दूर हो जाएगा सुबह खाली पेट आपने नीम गर्म पानी लेने और चंद कतरे लीमू इसमें डाल देना है और या सादा नीम गर्म पानी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप लीमू इस्तेमाल ना करें तो नाश्ते में अंडा ब्राउन ब्रेड दूध या दही लेंगे ये मसल्स को दिन भर तवने ही देते हैं दोपहर के खाने में दाल सब्ज़ी सलाद और एक रोटी खा सकते हैं शाम के टाइम में केला लें या मुठी भर बादाम या मूंगफली खाएं रात को हल्की गजा लें सोने से पहले हल्दी वाला दूध लाजमी पिए वो गजाएं जो दर्द को सालों तक ज़िंदा रखती हैं वो ये हैं कि अगर आप ये चीज़ें ज़्यादा खाते हैं तो पटों का दर्द ख़त्म नहीं होगा कभी भी बाजारी तली हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा नमक और मीठी चीज़ें कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह और चाय दिन में तीन कप से ज़्यादा पीना भी आपको मसल पेन देता है अब मैं आपको कुछ घरेलू इलाज बताती हूँ कुछ रेमेडीज बताती हूँ सबसे पहले है तिल और गुड़ एक चम्मच तिल लें एक चम्मच गुड़ लें रोज़ाना सुबह खाएं, ये कैल्शियम की कमी को पूरा करता है दूसरे नंबर पे टिप है सरसों के तेल की मालिश करें सर, सरसों के तेल में थोड़ी सी लहसुन डालकर गर्म करें और दर्द वाली जगह पर मालिश करें तीसरे नंबर पर एप्सम साल्ट पानी गर्म पानी में एप्सम साल्ट डालकर पंद्रह मिनट पानी दब, पाउंड डबोएँ ये पुराने दर्द को खींच लेता है चौथे नंबर पे हल्दी वाला दूध रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूध लें आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएँ ये पटों के अंदरूनी सूजन को ख़त्म करता है चौ पाँचवें नंबर पे है जैतून के तेल से मालिश सोने से पहले हल्का सा नीम गर्म जैतून का तेल गर्म करें और उसको दर्द वाली जगह पे दस मिनट लगाएं और फिर मालिश करें फिर कपड़ा बांधकर सो जाएं। फिर है अदरक और दालचीनी की चाय एक कप पानी में अदरक का टुकड़ा डालें और एक से दो मिनट के बाद एक टुकड़ा आपने दालचीनी का डाल के अच्छे से उबाल लेना दो से तीन मिनट उबाल लेने के बाद इसको आपने पीना है ठंडा करके नीम गर्म करके दिन में सिर्फ आपने एक बार पीना है अक्सर लोग कहते हैं कि दर्द है इसलिए आराम करो लेकिन सच ये है कि ज़्यादा आराम पटों को और ज़्यादा कमज़ोर कर देता है हल्की वाक हल्की स्ट्रेचिंग यही ही दर्द का असल इलाज है कुछ ख़तरनाक अमत अगर ज़ाहिर हों तो आपने इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना दर्द के साथ अगर आपका सुन होता है या झंझुनाट सी फील होती है जब पठे आपके सकड़ जाते हैं रात को दर्द से नींद का टूटना भी ये अलामत हों तो आप लाजमी तौर पर डॉक्टर से रजू ज़रूरी है तो याद रखिए जिसम भी इंसान की तरह होता है अगर वक्त पर इसकी बात ना सुनी जाए तो वो दर्द के ज़रिए बोलता है आज अगर आप अपने पटों का ख्याल रख लें तो बुढ़ापा दर्द के बगैर गुजर सकता है अगर वीडियो ने आपकी आंखें खोल दी हैं तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे हर इस शख्स तक पहुंचाएं जो खामोशी से दर्द को सह रहा हो अल्लाह हम सबको सेहत वमान के साथ दे रखे आमीन